भागलपुर। हावड़ा वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन पीएम मोदी ने वर्चुअल माध्यम से हरी झंडी दिखाकर भागलपुर से किया शुभारंभ। भागलपुर से एक अहम खबर, जहां भागलपुर हावड़ा के बीच वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वर्चुअल माध्यम से हरी झंडी दिखाकर भागलपुर से रवाना किया। जो तीव्र गति, आरामदायक और अत्याधुनिक सुविधाओं से लैस वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन का परिचालन आज से शुरू हो गया। भागलपुर हावड़ा वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन के उद्घाटन समारोह में केंद्रीय रेल राज्य मंत्री सरदार रमणीत सिंह, सांसद अजय मंडल, स्थानीय विधायक, मालदा डिवीजन के डीआरएम सहित काफी संख्या में लोग एक ऐतिहासिक पल के साक्षी थे। इस दौरान केंद्रीय रेल राज्य मंत्री सरदार रमणीत सिंह ने कहा कि भागलपुर से हावड़ा साय के बीच वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन होने से भागलपुर के व्यापारियों को काफी सुविधा होगी। वहीं भारतीय रेल की कनेक्टिविटी को बढ़ाने में एक महत्वपूर्ण मील का पत्थर साबित होगा। जबकि भागलपुर हावड़ा के बीच वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन का परिचालन होने से जहां लोगों में खुशी है, वहीं जदयू जिलाध्यक्ष विपिन बिहारी ने प्रधानमंत्री को बधाई दिया है। जबकि भागलपुर से वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन खुलते ही भागलपुर रेलवे स्टेशन सहित प्रत्येक रेलवे स्टेशनों पर वंदे भारत ट्रेन को देखने के लिए लोगों की काफी भीड़ उमड़ी हुई थी और लोग बधाई दे रहे थे। आज प्रधानमंत्री जी ने तकरीबन जो 2019 में वंदे भारत की शुरुआत की थी, क्योंकि अगर देश को 5वें नंबर पे लेके गए हैं और 3रे नंबर पे लेके जाना है, तो ये ट्रेनें भी बहुत इंपॉर्टेंट है, जिससे बिजनेस, कारोबार, व्यापार, क्योंकि अगर बिजनेस, व्यापार, कारोबार नहीं है तो शहर कैसे चलेंगे? सबको नौकरियां, रोजगार कैसे मिलेगा? वो तो व्यापार के साथ मिलेगा। और उसी तरीके से आज जो भागलपुर से ट्रेन हावड़ा जा रही है, उसमें से जो चाहे वो सिल्क का व्यापारी है, चाहे बहुत ज्यादा कोल का काम भी आज, क्योंकि बीच में जो स्टेशन आएंगे गौडा है, चाहे दुनकर है, वो स्टेशन जब आएंगे वहां से बहुत बड़ी कोल माइंस है। और वहां से हावड़ा, क्योंकि वहां पे आप जानते हैं शिप्स वहां से जाते हैं, वहां पे हमारी जो समुंदर है, तो वो व्यापारी आने के लिए ये ट्रेन उनके लिए है। और जब वो आएंगे यहाँ पे अपना ऑर्डर देके वापस जाएंगे, ऑर्डर देने के लिए आएंगे और यहाँ से अपनी व्यापारियों से मिलके वापस जाएंगे, तो व्यापार का बहुत बड़ा यहाँ भागलपुर में फायदा होगा। जो पहले, क्योंकि उनके पास टाइम भी कम रहता है, क्योंकि सारी बड़ी कंपनियां हावड़ा में बैठी हैं, क्योंकि वहां पे पोर्ट है, तो वो सब 6 घंटे यहाँ पे आएंगे और वापस चले जाएंगे। इससे हमारे को मेन, चाहे वो सिल्क का हो, चाहे कोल का हो, चाहे बाकी, भागलपुर का व्यापार बहुत ज्यादा खुलेगा और हमारे लोकल इंडस्ट्री को भी और लोकल व्यापारी को भी उससे बहुत बड़ा लाभ इस ट्रेन से होगा। ये ट्रेन आपको पता है हर चीज से लैस है, जीपीएस इसमें लगा हुआ है, आगे कवच जो एक्सीडेंट ना हो वो इसमें फिटेड है। और इसमें जो सुविधा है, एक सीट जो 360 डिग्री वो आप टर्न कर सकते हैं, किधर जहां भी आप व्यू देखना चाहिए, ज्यादा अच्छे शीशे हैं। और इसके बाथरूम, चाहे वो दिव्यांग लोग हैं उनके लिए बाथरूम बहुत अच्छे किए गए हैं और फैसिलिटीज बहुत ज्यादा है। और बाकी ट्रेन से तेज चलती है। जो पहला रूट था वह 8 घंटे लगते थे, इसमें 6 घंटे लगे। भागलपुर को एक बहुत बड़ी तोहफा मिली है। इसके लिए मैं भारत के यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को एवं रेल मंत्री जी को आभार व्यक्त करता हूं। और जो वंदे भारत ट्रेन पहली बार भागलपुर से हावड़ा तक मिला है, इसके लिए पुनः मैं आभार व्यक्त करता हूं। ऐसी सुविधा बार बार भागलपुर वासियों को मिलता रहे, ये मैं आशा करता हूं रेल मंत्रालय से। M News Live।